हेलो फ्रेंड्स, आज हम इलेक्ट्रिक केटल में अंडे उबालना सीखेंगे। इसमें 2 गिलास पानी डाल दें और अंडे अपनी ज़रूरत के अनुसार डालें। मैंने 4 डाले हैं। 30 सेकंड के अंदर पानी उबलना शुरू हो जाता है। ये हॉस्टल में रहने वाले लड़के लड़कियां, नौकरी करने वाले लोग जो परिवार से दूर रहते हैं, उनके लिए नाश्ते के लिए ये बहुत उपयोगी चीज़ है और आसान तरीका है। इसको ढक दें और इसे इसके स्टैंड पे रख दें और इसे ऑन कर दें। देखें कितनी जल्दी पानी उबलना शुरू हो गया। 8 मिनट में ये अंडे उबल जाएंगे और इसे 2 मिनट ठंडा होने के लिए छोड़ दें और फिर इसे छीलकर खाएं और सर्व करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। थैंक्स।